बारिश तो बहुत तेज आ रही है। वो ऐसे हेलो दोस्तों, और आज मैं आपको लेके आया हूँ बागा बीच और फिर यहाँ से जाने वाला हूँ दूध सागर। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। और क्या लिखा हुआ है? स्ट्रॉन्ग कट इज डेंजरस, नो स्विमिंग जोन। फिर थोड़ा पढ़ के जाना। और ये चीज़ है जो आपको दिखाने वाला हूँ, बागा बीच। तो ये कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है यहाँ पे। फिलहाल यहाँ पे बारिश का टाइम है तो इस टाइम कोई आ नहीं रहा है। बारिश का मौसम है यहाँ पे, इसीलिए कोई ज़्यादा आ नहीं जैसे आपको बाइक वगैरह चाहिए तो यहाँ से मिल जाएगा। ये जो रेंट पे बाइक मिलती है, रेंट पे ही मिलेंगे यहाँ पे। बात करते हैं यहाँ पे। आगे यहाँ पर तुम्हें मिल जाएगा, रेंट पे बाइक मिल जाएगी। रेंट पे लेना, रेंट पे मिल जाएगी। सामने आपको दिखाई पड़ रहा है। स्कूटी लगा रखी है, रेंट पे मिल जाएगी। यहाँ से ऐसे चौकटे पे आओगे, यार कुछ खा लिया। अब मैं जाने वाला हूँ दूधसागर वाटरफॉल। तो चलो चलते हैं, देखते हैं कैसे है वहाँ। Kira-kira